जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक न्यू होंडा लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं रिव्यू करवाऊँगा 2021 मॉडल 125, जो कहने के कुछ किलोमीटर चला हुआ। जो भाई मेरे चैनल पे नहीं है अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, मुझे सब्सक्राइब करते हो, बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम आने वाली वीडियो आप भाई तक पहुँच सके। और भाई को मेरी वीडियो अच्छी लगे वो कमेंट्स में रब्ता कर सकता है और बाइक का भी पूछ सकता है ये कितने की है। ये देखें जी, ये 2021 मॉडल 125 है। 21 में नंबर लगा हुआ है इसे और ये कुछ किलोमीटर चला हुआ है। अभी मैं आपको पूरा होंडा रिव्यू करवाऊँगा। ये देखें जी, इसके टैंकी पे बिल्कुल से क्रैश लेस हैं। और ये देखें अभी तक कंपनी एटलस होंडा का जो चिट लगी होती है इंजन पे वो भी लगी हुई है। कुछ भी नहीं चला हुआ, बिल्कुल कह लो कि कुछ किलोमीटर चला हुआ है, 1000 के तकरीबन पास चला है ये होंडा। नीट एंड क्लीन है। ये देखें, ये भाई मांग रहे हैं इसका 1,22,000 रुपया। ये चला है 1402 किलोमीटर चला हुआ है। टोटली न्यू है, कोई एक्सीडेंट वगैरह नहीं है। ये देखें, सेफ्टी लॉक भी लगा हुआ है इसे। ये देखें, ये साइड चेक करें इसकी, बिल्कुल स्क्रैचलेस है। बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। जिस भाई ने कहने के न्यू 125 लेना हो वो ये लग सकता है। बिल्कुल न्यू है, बस इसे नंबर लगा हुआ है। ये देखें जी, बहुत ही कह लेंगे कम चला हुआ है और बहुत ही गेयर से चलाया हुआ है इसे 125 को।